सो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज की गुड मॉर्निंग हो रही है गाइस हमारे नेपाली फार्म से, क्योंकि तुम्हारा भाई नेपाली फार्म पहुंच चुका है। घर से मैंने ब्लॉग स्टार्ट नहीं किया था। बाकी आज धूप ना मस्त हो रही है बिल्कुल गाइस, एक नंबर धूप हो रही है। और आते आते ठंड भी लग रही थी, क्योंकि जब वो कोई 135 की स्पीड में आएगा तो गाइस ठंड तो लगनी है। बट ये कि 135 ज़्यादा नहीं होती, बट ठंड यार, क्योंकि मेरी स्पाइडी का क्या है, मैं ज़्यादा नहीं भगाता, ABS वगैरह नहीं है उसमें। बट ये कि बहुत भागती है यार, बहुत ज़्यादा। 200 cc के असाइनमेंट में गाइस सबसे पावरफुल गाड़ी मेरे को NSE लगती है। बट ये भाई लोग आ रहे हैं, उसका जा रहे हैं हम किसी नई लोकेशन पे, क्योंकि नरेंद्र नगर हम आज मुश्किल ही जाएंगे। बाकी तो प्लान का पता नहीं, क्या पता चेंज भी हो जाए। बट अभी सीन ये है कि अभी हम शायद नई लोकेशन पे जाएंगे। अगर कोई और कहेगा कि नरेंद्र नगर चलो तो गाइस नरेंद्र नगर भी जाना पड़ेगा, बट ट्राई ये करेंगे कि यार नई लोकेशन पे जाएँ। तो गाइस अभी आते हैं भाई लोग और मिलाते हैं तुम्हें कौन कौन सी बाइक साथ जा रही है। ज़्यादा लोगों के साथ नहीं जा रहा हूँ मैं, ज़्यादा लोगों के साथ सीन गंदा ही हो जाता है, तो कम लोग जा रहे हैं आज हम। फिलहाल भाई लोग आते हैं और मिलाते गाइस तुम्हें अभी उन सबसे। सो गाइस जस्ट अभी बहुत वेट करने का वो तो उधर आया नहीं, बट हम लोग नीचे आ चुके हैं। और अपनी स्पाइडी और एक ये नई BS6 फ्रंट में, मतलब आज मैं पहली बार देख रहा हूँ इसको। इसके सोकर देख सकते हो गाइस, ये ना पूरे चेंज कर दिए बजाज वालों ने। और एक स्प्लेंडर है गाइस आज हमारे साथ। बट ये सीन चेक करो, ये जो N160 है ना गाइस अलग ही लग रही है, क्योंकि इसके जो फ्रंट का लुक है ना, देखो इसमें ABS वगैरह भी दे दिया। अब अपनी स्पाइडी में नहीं आया, और मेन जो इसके सोकर है ना गाइस पूरे चेंज कर दिए। लुक वगैरह तुम देख सकते हो NS160 का सॉरी। और अपनी स्पाइडी का भी लुक चेक करो, इतना वो आ जाएगा इतना। मैं तुम्हें इसके कुछ गाइस NS160 के मैं तुम्हें कुछ फीचर्स बता देता हूँ जो सबसे मेन होते हैं। भाई की बाइक का नाम देखो, भाई ने यहाँ पे लिखवा रखा है ड्रैगन। बाकी तुम इसका मीटर कंसोल देख सकते हो। मीटर कंसोल में तुम्हें कुछ मेन फीचर्स इसके बता देता हूँ जो इसके मेन है गाइस। एक तो देखो इसमें इंजन चेक लाइट आ चुकी है, सबसे मेन जो अच्छी चीज़ होती है एक ये। और ये है इसका ABS ऑन ऑफ का, मतलब ABS इसमें दे चुके हैं। और सबसे मेन चीज़ जो इंजन चेक से भी मेन लाइट, मतलब सबसे मेन चीज़ होती है, वो है इसमें गियर पोजीशन इंडिकेटर। देख सकते हो तुम, ये रहा इसका गियर पोजीशन इंडिकेटर। ये देखो भाई, गियर शिफ्टिंग भी बहुत स्मूथ हो गई। इसको चला के मैं तुम्हें उसका रिव्यू वगैरह दे दूंगा, बट मस्त लग रही है। और भाई ने देखो साइड में लीवर गार्ड प्रोटेक्टर लगा रखे हैं, ये चीज़ चेक करो। बट ये वाइब्रेट करते होंगे, थोड़े थोड़े घूम रहा है ना। बाकी भाई का चैनल वगैरह भी है। और बाकी NS160 मतलब मस्त लग रही है यार। आई थिंक आप चारों तरफ से इसका देख ही सकते हो। बट जिसके फ्रंट सोकर का लुक है ना, वो अलग ही है यार। जिसके फ्रंट सोकर लग रहे हैं ना गाइस, उसके तो कहने क्या है, बलर क्यों। गाइस फाइनली आज की राइड स्टार्ट हो चुकी है, और देख सकते हो तुम, तुम्हारा भाई पहनता है ग्लव्स। और उसके बाद निकलेंगे गाइस आगे की साइड। आदि को कुछ सामान देना था, वो दे दिया। वो लोग तो गए नरेंद्र नगर, बट हम लोग कहीं और जा रहे हैं अभी। प्लानिंग हमारी चेंज हो चुकी थी, क्योंकि यार नरेंद्र नगर में जाके मतलब बहुत हो गया था। तो जस्ट चेंज करते हैं और कुछ निकलते हैं आगे की साइड। गाइस फाइनली आज तो मजा आ गया। देख सकते हो तुम, हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं। यहाँ पे ट्रैफिक नहीं है आज, अलग ही सीन गाइस। पहली बार ऐसा हुआ आज तो मैं यहाँ से इतनी स्पीड में निकल रहा हूँ, मतलब ठीक ठाक यार, ट्रैफिक नहीं है यहाँ पर। और वो भी संडे के दिन गाइस, यकीन नहीं हो रहा यार कि संडे के दिन यहाँ पे ट्रैफिक नहीं है। वरना वो पीछे तक हमें ट्रैफिक मिलता था और रॉन्ग साइड से हमें जाना पड़ता था। बट आज बिल्कुल खुला है। आई होप हम संडे में ऐसे मिले, जब भी मतलब मैं आऊँ। उसके बाद ऐसा ना मिले, जब तक मैं आ रहा हूँ तब तक मेरे को ऐसा ही मिले बस। गाइस फाइनली धीरे धीरे पहुंच रहे हैं यार जहाँ पे हमें पहुंचना था। सीक्रेट वाटरफॉल है कोई, ये ऋषिकेश में। मैं तो फर्स्ट टाइम आया हूँ। हाँ वीडियो बना लो। तो भाई लोकेशन तो देख सकते हो तुम, नीचे पानी बह रहा है। पानी इधर बह रहा है तो वाटरफॉल भी इधर ही होगा। आ जाओ आ जाओ। जा रहे गाइस फटाफट ऊपर की साइड। यार मस्त लोकेशन है, अभी तो स्टार्टिंग है, बट ये क्या अच्छी लग रही है, तो देखते रहते हैं क्या क्या सीन है। और अभी यार ये वाटरफॉल को प्लेस कर रहा है, पानी आ रहा है इधर से, और शायद इधर ही होगा। इधर तुम देख सकते हो पानी जमा हुआ, यही है गाइस, अप्रॉक्स यही लग रही है मेरे को। यहाँ पे जिस पे अपनी गाड़ी होगी गाइस वही आ सकता है, बाकी वैसे नहीं आ सकते। अब या तो फिर पैदल आओ, बट पैदल आने में बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। अभी तो हमें ही नहीं पता गाइस कितना ऊपर है।
बट यहाँ पे सिंगल आना चाहिए गाइस बाइक पे ना, डबल मत आओ वरना मज़ा नहीं आएगा कुछ भी। क्योंकि यहाँ पे ना गाड़ी गाइस फर्स्ट या सेकंड गियर पे ही चलेगी, उससे ज़्यादा नहीं। और गाइस देख सकते हो तुम यहाँ पे फॉरनर बहुत घूम रहे हैं। चढ़ाई तो बहुत है यहाँ पे, हाइट पे ही चल रहे हैं गाइस हम। इधर चले उधर चले? ये तो कैंपिंग के लिए, ये कैंपिंग वाला है, सीधा चल रहे आगे। मजा आ रहा है यहाँ पे, नैरो रोड है बहुत, बट बाइक। अरे ऑटो इतनी हाइट पे चढ़ गया, उम्मीद ही नहीं थी गाइस मेरे को कि ऑटो भी चढ़ता होगा यहाँ पे। बट यहाँ पे तो रहने का भी है यार, बहुत अच्छा बनाया हुआ है। मैं तो खड़ा होकर चल रहा हूँ, हाइट तुम देख सकते हो बाइक कितने नीचे और मैं कितना ऊपर हूँ। मस्त बना रखा है यार इधर। यहाँ पे होती है पार्किंग, बट ये उनकी है जो रेस्टोरेंट और कैंपिंग करेंगे यहाँ पे। हम लोग जाएंगे सीधा आगे की साइड। रिसोर्ट वगैरह। गाइस फाइनली भटकते भटकते तुम्हारा भाई पहुंच चुका है सीक्रेट वाटरफॉल ऋषिकेश में। बहुत अच्छी लोकेशन है, बट गूगल मैप पागल भी बनाता है थोड़ा बहुत। तो ये खड़ी अपनी स्पाइडी, बट आज ना बहुत हाइट पे आ चुके हैं। मतलब हम अगर तुम यहाँ पे प्लेयर के साथ आ रहे हो ना तो भाई आना बेकार है। एक बाइक पे एक ही जना हो, या स्कूटी हो या बाइक हो, कुछ भी हो, क्योंकि यहाँ की रोड तुम देख सकते हो बहुत नैरो है। और इस पर ना कार भी चलती है और ऑटो वगैरह। तो ऑटो तो मैंने अभी तक एक ही देखा, बट ये है कि यहाँ पे रेस्टोरेंट कैफ़े बहुत सारे हैं, तो यहाँ पे ना कार वगैरह चलती रहती है, तो आराम से आना। बाकी तुम पीछे व्यू देख ही सकते हो, पानी दिख रहा होगा तुम्हें गिरता हुआ। ये इस साइड देखो भाई, इस साइड पानी दिख रहा वो उस साइड मेरी उंगली कितनी बड़ी दिख रही है। मैं तुम्हें बैक कैमरा से दिखाता हूँ, मतलब मस्त लोकेशन है। तो गाइस हालत वगैरह तुम देख सकते हो, हेलमेट वगैरह मैंने उतार दिया, बट आंखों से ना पानी आ रहा है क्योंकि यार ठंड हो रही थी। और तुम्हारे भाई ना मतलब हेलमेट का शीशा खोल के चला रहा था बाइक। तो अभी जस्ट जा रहे हैं नीचे, बहुत दिनों बाद राइड पे आया हूँ, तो सोचा यार नरेंद्र नगर क्या जाना, नरेंद्र नगर बहुत सारे राइडर चलेंगे। और आज वहाँ पे शायद चेकिंग वगैरह बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इंटरसेप्टर वाले मेरे को 2-3 ऑलरेडी ऋषिकेश में मिल गए थे जो नरेंद्र नगर की साइड जा रहे थे। इधर से ब्लैक आ रहा हूँ मैं, सूरज की रोशनी पड़ रही है ना गाइस, तो मैं एक बार तुम्हें आगे जाके दिखा देता हूँ। बट आगे जाने का जुगाड़ किधर से है, जा रहा हूँ मैं आगे की साइड, उसका तुम्हें लोकेशन दिखाता हूँ। सो भाई सीन चेक करो इधर, मतलब यहाँ से अपना वाटरफॉल स्टार्ट होता है। व्यूज़ देखो यार इधर का, मतलब एक नंबर हो रखा है। अभी जस्ट थोड़ा जा रहे हैं आगे की साइड, उधर से रास्ता नहीं था, मैंने उधर से ट्राई किया, बट अब इधर से जा रहा हूँ मैं। हमारी बाइक्स उधर खड़ी हुई ऊपर की साइड, तो अभी जा रहा हूँ। उसके बाद आगे भी जाना है, अभी स्टार्टिंग हुई है जस्ट। यहाँ पे यार बढ़िया है यार लंच वगैरह करने के लिए, कैफ़े वगैरह यहाँ पे बने हुए हैं। बाकी वाटरफॉल एक बार मैं तुम्हें दिखा देता हूँ। बाइक्स अगर मेरे मेंबर्स वो खड़े हुए उधर, अगर तुम्हें दिख रहे होंगे तो हल्का हल्का हेलमेट दिख रहा है और बाइक्स वगैरह दिख रही है, बट कैमरे में नहीं दिख रहा शायद। बाकी मैं तुम्हें एक बार लुक दिखा देता हूँ गाइस, ये सीन चेक करो, बहुत हाइट से आ रहा है उधर से ना पानी। अभी तो स्टार्टिंग है, ये देखो क्या मस्त व्यू है यहाँ का। और यहाँ पे देखो इतनी ठंड हो रही फिर भी लोग यहाँ पे नहा रहे हैं, फ़ोटो शूट वगैरह करा रहे हैं। बट अभी चलेंगे आगे की साइड, थोड़ा यहाँ पे तुम्हें दिखा देता हूँ। उसके बाद बाइक्स वगैरह हमारी उधर खड़ी हुई, हल्का हल्का हेलमेट अगर तुम्हें दिख रहा होगा वो रहा सामने हेलमेट। बट इधर लोकेशन देखो, अभी चलते हैं गाइस थोड़ा आगे की साइड, आगे भी दिखाना है तुम्हें। गाइस पहुँच चुके हैं फाइनली लोकेशन पे। अब मेरे को पता नहीं था कि यहाँ पे बाइक नहीं ले जा सकते, बाइक पीछे खड़ी कर दी, बट हम पैदल जा रहे हैं। और पीछे देखो, देख सकते हो तुम जेसीबी से काम चल रहा है। एक और वाटर होल बना रहे कैफ़े वाले कमाने के लिए अप्रॉक्स। बट यहाँ पे यार जिस तरीके का मतलब मैंने सोचा था उस तरीके का नहीं है ये। जो रोड गूगल मैप में दिखाई थी, जो अप्रॉक्स मैंने मतलब कल देखी थी, भाई ने मेरे को दिखाई थी, बट वो रोड तो यहाँ पे है ही नहीं। तो अभी जस्ट जा रहे हैं आगे की साइड और देखते हैं और भी क्या क्या मिलता है इधर को देखने को। मेरे को तो लग रहा है गाइस आगे तो मुश्किल ही कुछ होगा, बट कोई नहीं, जब इतना आया तो थोड़ा और ट्राई कर लेते हैं।
रोड में दिखा मतलब वो दिखाता हूँ मैं तुम्हें जहाँ पे हम जा रहे हैं कितना ऑफ रोड है। सीन चेक करो, ऐसा लग रहा है जैसे केदारनाथ की चढ़ाई चढ़ रहे हैं हम। मैं तो सोच रहा था बाइक ले आऊँ यहाँ पे, बट भाई लोगों ने मना कर दिया कि बाइक नहीं आएगी। और भाई को देखो कितनी जल्दी भागते हुए जा रहा है भाई। यार पता नहीं किधर जाना है। एक काम करो, एक इस रास्ते पे जाओ, एक उस पे जाओ, एक इस पे जाओ। जा रहा हूँ मैं तो नीचे होके आता हूँ पहले। गाइस लुक एट द व्यू। मेरे को तो लगा कुछ नहीं होगा, बट यहाँ पे तो बहुत अच्छी जगह है यार। सीन चेक करो यार। और यहाँ पे जूते पड़े हुए लड़कियों के, लड़कियाँ नीचे नहा रही होगी बट ये जूते पड़े हुए उनके। और ये सीन चेक करो, मस्त हो रखा है यहाँ पे। वहाँ तुमने चेक कर लिया, अब जा रहे हैं हम आगे की साइड चलते हैं। अब दूसरे लोकेशन ढूंढते हैं। फिलहाल तुम ट्रैकिंग देखो हमारी, जिस पर हम जा रहे हैं पैदल पैदल। अब एक रास्ता ही है बट वो बंद हो गया, वहाँ पे क्लोज लिखा हुआ तो अभी हम दूसरे रास्ते पे जा रहे हैं। ऋषिकेश में होने के बावजूद भी, मतलब उत्तराखंड में रहने के बाद भी मैं इतने पास में पहली बार आ रहा हूँ। ओफो, अच्छा बाइक नहीं लाया, आज पता चला ट्रैकिंग कैसी होती है। बाइक तो मुश्किल ही चढ़ती है यार यहाँ पे, बट हम लोग जा कर रहे हैं। आई थिंक ऊपर एक और वाटर होल हो सकता है। दो भाई आ रहे, एक तो ये भाग रहा है, ये भाई थका नहीं, वो भाई थक गया वहाँ। पर मैं बीच में जाऊँगा आराम से। ओफो, ऐसा लग रहा है ये जंगल में बेर खाने जा रहे होंगे हम। बट उम्मीद तो है कि ऊपर जाके कैफ़े वगैरह मिल जाए। गाइस सीन हो तो ऐसा हो, थक गया मैं। पीछे हाइट चेक करो, उधर से आ रहे हम। ओहो, और मेरे को लगा आगे रोड ख़त्म है, बट यहाँ पे ना लीन मारने के लिए बोल रखा। वो देखो नीचे कैफ़े वगैरह दिख रहे होंगे, वहाँ से आ रहे हैं हम। अभी जाते हैं सीधा ऊपर और तब मिलते हैं तुमसे, क्योंकि मैं यार थक चुका हूँ पैदल चल के। ओहो, तो चल रहे हैं अभी, फिर मिलते हैं। इधर से आती हो बाइक क्या ऊपर, बट हमने क्या किया, हमने बाइक नीचे खड़ी कर दी। अब मैं काम करूँगा, एक भाई को नीचे भेजूँगा, और बोला भी नहीं जा रहा मेरे से। एक भाई को नीचे भेजूँगा, बोला मेरी बाइक ऊपर लेके आ। यहाँ पे थोड़ा रोड थोड़ा है, बाइक्स भी आ रखी है यहाँ पे। वो सामने उधर खड़ी हुई ड्यूक, बट उधर से देखो पानी नीचे आ रहा है, वाटर होल वगैरह इधर ही बहुत है। नीचे जाना पड़ेगा, बट अभी मैं आगे घूम के आऊँगा, उसके बाद नीचे जाऊँगा। आगे जा रहा हूँ मैं थोड़ा। पीछे होटल चेक करो, ऊपर आ चुके हैं यहाँ पे। होटल वगैरह कैफ़े वगैरह बहुत बने हुए, बट अब मैं नीचे जा रहा हूँ। एक वाटर होल और दिखा दूँ तुम्हें। ओहो, सीन चेक करो, मतलब मस्त लोकेशन है यार। थक जाते हैं चल के, और जब मैं नीचे आ रहा हूँ ना तो स्पीड खुद ब खुद बढ़ रही है। पानी आ रहा है, इधर से गिर रहा है नीचे। फाइनली वाटर होल। ओहो, सो गाइस फाइनली पहुँच चुका हूँ मैं, देख सकते हो तुम। ये देखो गाइस, लुक एट द व्यू। इधर से वाटरफॉल वगैरह जा रखे हैं, और इधर सीन चेक कर सकते हो, वाटरफॉल मस्त है यहाँ पर। और यहाँ पर कुछ रशियन बैठे हुए हैं, थोड़ा उधर की साइड देख सकते हो तुम। एक रशियन लड़की वो लेटी हुई वहाँ पे, और एक ये बैठी हुई है। इसको शायद मुझे कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, तो जस्ट ही बैठते हैं इनके बाद। सो गाइस सीन चेक करो, यहाँ पे मस्त हो रखा बिल्कुल। सो गाइस फाइनली जा रहे हैं हम, और वो जो रशियन बैठी हुई ना, उसको किसी ने धोखा दे दिया। उसका दिल टूटा हुआ है, वो सोचे बैठी हुई है, सोच रही कि इसने पानी में मर जाऊँगी मैं डूब के, तो वो मरने वाली है। उसको ना किसी ने धोखा दे दिया। और ये मेरी बंदी है, तो कोई नहीं छेड़ेगा, ये बैठी हुई है। ये मेरी बंदी है, मैं मिल के आया हूँ इससे। बट उन्होंने बोला कि मेरा फेस रिवील मत करना, फेमस हो जाएगी ना, तो इसलिए मैं उसका फेस रिवील नहीं कर रहा हूँ। वाटर होल चेक करो। और अब हम जा रहे हैं आगे की साइड, और देखो कितने प्यार से बैठी हुई। और दूसरे वाली वो मेरी प्राइवेट बंदी है। सो गाइस अभी जा रहे हैं आगे की साइड, फाइनली पहुँच चुके हैं। जस्ट सीन चेक कर सकते हो तुम यहाँ पर। बहुत थक गया मैं, मतलब यहाँ पे ना ट्रैकिंग कर करके ना, बाइक लेके आता तो सही था, बट जो ट्रैकिंग यहाँ पे पैदल करनी पड़ती है ना, बहुत दिक्कत हो जाती है। तो सीन शॉट कुछ ऐसे बना हुआ है, वो सीन हो रखा है यहाँ पे। अभी जा रहे हैं ऊपर की साइड, और नीचे रशियन इतने सारे जा रखे हैं। सीन चेक करो, क्या करते हैं लोग यहाँ पे जाके। वो ऑस्ट्रेलिया से आ रखी है, जिससे मैंने बातचीत करी ना, वो ऑस्ट्रेलिया की है।
उत्तराखंड में आके रह रही है। बट फिर मैं फिर थक गया। अभी थोड़ा रुकते हैं यहाँ पे, उसका जाऊँगा गाइस आगे की साइड। बाकी तुम नीचे सीन चेक करो। दबा के रसियन गए वे। तो गाइस फाइनली मैं ऊपर पहुंच चुका है, देख सकते हो तुम। ये भाई जी हमारी बहुत मदद कर रहे हैं यहाँ पे, ये यहीं पे रहते हैं। हमारे गाइड बन चुके हैं। इनको सपोर्ट करो। सपोर्ट क्या करना, भाई जी का यूट्यूब पे चैनल है ही नहीं, तो सपोर्ट क्या करोगे तुम लोग। बट ये कि मैं बहुत थक चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ तुम्हें आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टिल टाइम बी सेफ एंड राइट सेफ। और गाइस सब अपना ध्यान रखो और मेरे व्लॉग पूरे देखना गाइस, कोई वो स्किप नहीं करेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।